जैसलमेर में फोर्ट के बाद अगर सबसे ज्यादा कोई प्लेस फेमस है तो वो है पटवाओं की हवेली। यहाँ पे 3 हवेलियां हैं, जिसमें से 2 हवेलियां आप अंदर से विजिट कर सकते हैं, जिसमें से एक है कोठारी पटवा हवेली और दूसरी है दीवान नतमल जी की हवेली। पटवा हवेली की एंट्री टिकट है 100 रुपीज पर हेड और इसको पूरा देखने में आपको अप्रॉक्स 1 आवर का टाइम लगेगा। इसमें उस जमाने में यूज की जाने वाली घर की चीजें, कपड़े, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट और भी काफी सारी चीजें रखी गई है डिस्प्ले में। सो आई वुड रिकमेंड कि आप ये हवेली डेफिनेटली विजिट करें। नेक्स्ट है दीवान नतमल की